तो फ्रेंड्स आपने 125 का साउंड तो सुन ही चुके हो। चालू हो चालू। फ्रेंड्स आपने 125 का साउंड तो सुन ही चुके हो। अब अपनी प्यारी NS 200 इसका साउंड सुनो आप। तो फ्रेंड्स इसका कुछ साउंड है। अब आप कमेंट में बताना कौन सी गाड़ी का ज़्यादा साउंड है और कम है। सभी को मालूम नॉर्मल सा NS 125 का कम साउंड है, लेकिन अब फिर भी आप कमेंट में बताना, ठीक है।